पर्सनल एक्सपीरियंस ये कहता है कि जहाँ भी मौका मिले अच्छी यादें समेटने का ज़रूर समेटनी चाहिए, क्योंकि इंसान के पास सिर्फ उसकी यादें ही रह जाती और इसके लिए बॉनफायर इज़ ए गुड ऑप्शन। शकरकंदी तो खा चुके हैं हम लोग, अब आलू सीख रहे हैं। मुझे वही स्टेप चाहिए। ये आलू है और पूरा काला हो चुका है। वाह, अब खाने मजा आएगा। खाने में बिल्कुल मजा नहीं आया क्योंकि क्यों? काला हो बंद चुका करो। मैं काला आलू भाई, काला आलू, काला आलू अंदर से गोरा है, काले अंगूर ऊपर से काला है, भैया आखिरी रखड़ी अंदर से है, गोरा है। ऑलमोस्ट आखिरी रखड़ी है जो मुझे लेने और ले भी पड़ी है। और नहीं लकड़ियाँ और हो सकती है बट टाइम आगे चल। ओह गॉड, अंदर कर भी। ये अच्छा नहीं है और वाशरूम आगे बीच में है। फजी आ गए। गाइस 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 उनका अलग मुझे चलता है उनके। अब गाइस डर जाएंगे। गाइस कहाँ है? हो रे तुम लोग ही हो गाइस कहाँ है? ऊपर आसमान में। वाह, अलाप में रेवड़ी ना खाए मजे। मेरे हिसाब एक से रेवड़ी इसमें डाल दूं क्या? मेरे हिसाब से तो सब जहाँ बैठे हैं वहीं रहो। है ना माँ? मीठा खा खा के सब इसमें हॉट हो गए। बोलो कुछ, स्टार्ट करेंगे। कुछ बोलूं? तुम्हारी तस्वीर के सहारे मौसम कई गुजारे, मगर मौसम ही न समझो तुम ही इश्क को हमारे। नजरों के सामने मैं आता नहीं तुम्हारे, मगर रहते हो हर पल मंजर में तुम हमारे। बेहतरीन। चलो एक गाय गाना दवा करेंगे, न कुछ कर सके तो दुआ हम करेंगे, न कुछ कर सके तो दुआ हम करेंगे, दुआ हम करेंगे। तड़प कर आएगी वो, तुझे मिल जाएगी वो, तेरी महबूबा, तेरी महबूबा, तेरी महबूबा, तेरी महबूबा, तेरी महबूबा। किसी रोज तुमसे मुलाकात होगी मेरी जान। जेड़ा मर्जी कर चलेगा जो मर्जी कर दो आए लगे ना। अतुल को एक बात बताऊं, मैं चुनरी को उड़ा दो ना, उसके बाद देखो लाओ जी लाओ। ये देखो पंजाबी में घुमा दिया तुम लोगों ने यार। कदम उछल पड़ जाए मैं। जो बिगाड़ी भी चल रहा था। बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है, इरशाद जी इरशाद। अब गाना पड़ेगा साथ में। लगा आप लोग गा लो यार। सब गाएंगे। चलो ठीक है। हमारे जमाने आप बताइए मैं कौन सा गाऊंगी? स्टार्ट। मुझे स्टार्ट कौन सा? वही है बिगाड़ी में चल रहा था। गाओ जल्दी गाओ, जल्दी गाओ। शुरुआत तो करो तुम। अदाएं दिल गाओ। कौन सा गाना डांस करो जो भैया भी शादी वाला। तेरी अच्छा मस्त मस्त दो नैन मेरे दिल का ले गए चैन, तेरी मस्त मस्त दो नैन मेरे दिल का ले गए चैन। आगे किसी को नहीं। ताकते रहते तुझको सांझ सवेरे, नैनों में बसिया जैसे मैंने ये तेरे नैनों में बसिया जैसे,
मैंने ये तेरे मस्त मस्त डोले मेरे दिल का ले गए चैन तेरे मस्त मस्त डोले मेरे दिल का ले गए। टर्न ऑफ शालिनी। नाउ शालिनी Come on, hip, hip, Charlie, Charlie. शालिनी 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 ऐसे शूटिंग करोगे तो भूल जाएगी, आता है वो और भूल जाएगी। भागने लग जाएगी फिर तो डांस गाना छोड़ के डांस करने लग डांस जाएगी। की भागना शुरू कर देगी अभी जीत के आएगी। अरे प्रिशा की चांस तो रहेगी। प्रिशा की अगली बार आएगी, पास हो गई। मेरे को नहीं आते ऐसे प्रिशा गाने। तेरे को आता ना, अरे वो भाई स्टार्ट, हारमोनियम सीखते थे ना, वो वाला लगा देना। इसको भी स्टार्ट की कमांड चाहिए। शालिनी को स्टार्ट चाहिए एकदम। स्टार्ट की कमांड चाहिए इसको। चलो चलो भैया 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 साथ आएंगे विदाउट बैक म्यूजिक के, भैया स्टार्ट करेंगे। इरशाद है। यही है यही तो ये तो था जिसमें बैकग्राउंड म्यूजिक बजा था। किसी को तो बजाता नहीं। आगे हम कर चलो जी देंगे, स्टार्ट है, जी स्टार्ट है। आगे हम कर देंगे। हाँ, एक पैराग्राफ गाना पड़ता है। चलो जी, चलो चलो क्या ही क्या है, चलो चलो चलो। मेरी महबूब में क्या भैया और कुछ बचा है तो कुछ मसाला बचा है तो बताओ। अरे शुरुआत तो करेगी शालिनी। ये गा देंगे, शुरुआत तो करो। अरे आज बड़े तो गम ये वेट बैठे कर हैं। रहे थे, बात करेंगे। इससे अच्छा अंताक्षरी खेल लो। अरे ये अंताक्षरी चल रही गाने है। भी आ जाते उससे हैं बेटर बहुत से गाने बहुत से। अदाएं अदाएं भी है। आगे आगे तो और लिया था। खत भी देखो तो सही। मेरे महबूब में अभी तो गाया था। दीवानापन मासूमियत शरारत भी है मेरे महबूब मस्त वाह मैं से हाँ वैसे हाँ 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 स्टार्ट। सर नहीं, मैं ऐसे गाऊंगा। मस्त नहीं अरे कह रहे किसी से भी गा दो, क्या दिक्कत आए है। नहीं आए। हमने भाई माया तो अरे एक मिनट, ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है? मैं ऐसे गाऊंगा, मैं ऐसे सुनो एक मिनट, आवाज सुनो। हाँ, ऐसे गाएंगे। भैया हम तो ऐसे ना भैया हमें क्या पता है। मैं ऐसे गाऊंगा, ए दे दे रे। अपनी मर्जी अच्छी आ रही है ना, हाँ हाँ से गाना है ना। मस्त गाओ ना, मस्त गा। ना भूलूंगा। देखो अच्छे से रात से गाओ, अच्छी है, अच्छी आवाज है। लोगों की लाइटें जल चुकी है, बालकनी में आने वाले लोग बाग बोलने के लिए सो जाओ भाई। जुबाना पानी चाली हीरो बनेगा। सड़क चल रहा है। सिनेमा चल रहा है, आग जलाएगा। पूरा हमारा तो बोला कुत्ता के। जाने वाला है, लास्ट मोमेंट है। हाय गाइस, हाय गाइस, गाइस जिसको बोलना बोल लो, शक्ल तो किसी की दिख नहीं रही। हाय बफेलोज। हाय गाइस, H5.1/5 में थोड़ी लकड़ियां भेज दो। एड्रेस लकड़ियों का अभाव है। किस अब तो हालत ऐसी है कि पड़ोसी घर भी पहुंच गई तो वो भी यहीं भिजवा देगा। पल भाई हमारे नहीं, वो वहाँ है। भेज दो। बड़ा मजा आया लेकिन गोवा खा के। गोवा गोवा करते रहते। ये नहीं पता। बड़ा सवाल कर गोवा पान मसाला वही क्या ऐड आता है जो वही बड़ा मजा आया गोवा गोवा खा के। वो पान मसाला है क्या? ऐड। गोवा पान। हमें तो दिल्ली की सर्दी है और ये अलाप का मजा आया। गोवा वोवा हम नहीं जानते हैं ना शानी, नहीं हम तो जानते हैं, हम तो गए बहुत मजा आया गोवा का। नहीं खाने वाला नहीं जानते ना, ले जाओ तो जाने को खाने। बहुत मजा गेम खेलते हैं, इंटरेस्टिंग गेम खेलते हैं। ठीक, बताओ। गाने गाने का गेम है, ठीक है। लेकिन पुराने आपको याद होगा, पुराने नए व्हाटएवर एड्स के ऊपर गानों पर ऐड चलते थे। याद है, गानों पर ऐड चलते थे। जैसे मैं एक गाऊंगा, एग्जैक्टली, तो मैं एक गाऊंगा, बाकी आप लोग फॉलो ये तो करोगे, आपने मेरा छीन लिया। ठीक है? कोई बात नहीं। अपना अपना, ठीक है? चलो जी ठीक है। चलो स्टार्ट। यही मैं तो ये कह रहा हूँ फिर। अच्छा अरे भाई मैं कुछ और सा बोल दिया। सौंदर्य सा गा के सुनाओ, तो गा के सुनाओ। सुनो ठीक है। तुम हुस्न कली, तुम जाने जहां, तुम सबसे हंसी, तुम सबसे जवां, सौंदर्य साबुन निर्मा, सौंदर्य साबुन निर्मा। चलो आपकी टर्न। कुछ कोई भी गाओ, कोई भी तुम्हें हाँ, हाँ, कोई हाँ कुछ खास है ओ वाह वाह। जिंदगी में, कुछ बातें है जिंदगी में, क्या बात बात है, खास है, कुछ बात क्या बात है।
कौन सा है ये? अच्छा अच्छा अच्छा, कैडबरी। ऐसे तो वाला भी ऐड आता है। और बताओ। एक वो हमाम का है ना, हमाम का। हमाम से क्या था? लाइमन लेमन लिमका लिमका। ये बढ़िया था। ये लिमका। लिमड़ी लिमड़ी। सही सही। हाँ, बुलंद धरती की बुलंद तस्वीर, हमारा बजाज, बजाज, ना बजाज। और अमूल दूध का। एक वो है ना, अमूल तो लाइक आगे आगे बढ़ता है इंडिया। घूमता है, खेलता है, पीता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। गिरता है पड़ता है, गिरता है पड़ता है। हाँ, गिर के संभलता है। आगे आगे बढ़ता है इंडिया, हमारा पीता है इंडिया। और गीता मैं नहीं पीती भाई। असली मौज मनाता है मौज में गाता। लाइफ मस्ती में गाता। वो लंबा है फिर वो पूरा एक और भी था ना इसके साथ? दूध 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 पियो ग्लास फुल दूध दूध लिज्जत पापड़। दूध दूध लिज्जत पापड़। नहीं वो आगे भी तो है इसके बाद वाला। अच्छा पी सकते हो रोज गिलास दूध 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 पियो ग्लास। वंडरफुल दूध दूध जियोगे तुम 99। वो पूरा जियोगे पास 99 ऐसे करता हुआ आता ना। भैंस भी बोलेगी ना पीछे। और भी देखे इधर और यार एक हमाम का आता था बढ़िया वाला, याद नहीं आ रहा। हम अभी साबुन याद करो। स्वाद में लिज्जत लिज्जत पापड़, एक वो भी आता है। लिज्जतदार लिज्जतदार का स्वाद, स्वाद में लिज्जत लिज्जत पापड़। और एक पार्ले जी बिस्किट का कौन सा? पार्ले जो टीवी में ही नहीं आता है। स्वाद भरे बरसों से पार्ले जी। आजकल तो पार्ले जी का ऐड ही नहीं आता। जब मैं छोटा बच्चा चथा शरारत करता था। अब जो मैं मेरी बड़ा चोरी पकड़ी जाती टिंग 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 रोशनी करता बजाज। अब मैं लेकिन बुढ़ा हूँ, गोली खाकर जीता हूँ, लेकिन आज भी घर के अंदर रोशनी। और एक वो राजू, तुम्हारे दांत तो मोती जैसे चमकते हैं। मास्टर जी क्यों ना हो मास्टर जी। हाँ। गाना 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 गाने का गाना नहीं था? नहीं गाने याद करो। अच्छा गाना, गाने और कौन से रह गए? करीब काफी सारे कवर कर लिए हमने। पुराने काफी। कितने गाने आते थे यार, सोचो। सही बात है। और एक वो निर्मा वाला नहीं था, वो लड़की डांस करती जो, वही तो गाया था सबसे नींबू अर्जुन जया सुषमा वाला जया सुषमा रेखा और वो तो एंड में थे, पहले कौन थी? हेमा रेखा जया और सुषमा सौंदर्य निरमा निर्मा निर्मा दूध से ही सफेदी। निर्मा से आए रंगीन कपड़े भी खिल खिल जाए, सबकी पसंद निर्मा पाउडर निर्मा, वॉशिंग पाउडर निर्मा। वाह भाभी कमाल कर दी। क्यों ना हो मास्टर जी। बीच में मास्टर जी कहाँ से आ गए? तुम्हारे दांत तो मोती से चमक रहे हैं राजू। क्यों ना हो मास्टर जी। रोज लाल दंत मंजन से मालिश करता हूँ। और मास्टर जी आपके दांत एक बार बेचारा गुस्सा दिखा एक बार स्माइल करना। वैसे इस आलाप में आपके दांत भी चमक रहे हैं, खाली दांत चमक रहे, कुछ नहीं दिख रहा। मेरे दांत जो मैं क्लोजअप रगड़ता हूँ रोज। चलो काफी ऐड कर। वो भी आता है। धारा शुद्ध धारा। बस एक वेदांतु का भी आता है। एक्चुअली जितने भी ऐड होते थे पहले ये क्या रेडियो से निकले हुए थे सारे। और रेडियो में क्या है सिर्फ वोकल्स ही चलते थे। तो फ्रेंड्स नाउ ऐड की प्रमोशन यही बंद करते हैं और अब हम जा रहे हैं सोने के लिए। और अगर आपको भी मौका मिले बॉन फायर करने का तो ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि बॉन फायर करने से एक तो फैमिली टर्म्स अच्छे होते हैं, साथ में फैमिली का गेट टुगेदर हो जाता है, टाइम स्पेंड करने का मौका मिलता है और इस मौके को नहीं छोड़ना चाहिए।